Now we would move on to the other session, which is based on the poetic traditions of Punjab. May I invite Janab Ranjan Ali, Ustad Ranjan Ali, who has come from Amritsar, and his team to come on stage. For the discussion, we have a very eminent speaker, very articulate, Sri Vikramjeet Singh Roop Rai, who is an educator, but if I may say an educator with a difference, because he uses history to even teach maths. So now that becomes his forte as reaching out to the younger students. He runs a heritage group. He's very proud of his tangible and intangible heritage and ensures that the younger generation also reaches out and knows both the tangible, jo dikh raha hai, wo to dikh raha hai, ke monument humne cross kara hai. But what is that monument? That is important. But hum jo sun rahe hai, like Kavali, which is intangible, that is also very important. So Vikram today would take you on a journey to the poetic traditions of Punjab, reaching out to different poets, and Ustad Ranjan Ali would very ably demonstrate how the poetry in Kavali is translated to actual singing. Janab Ranjan Ali, if I may say, is one of those Kavals who is trained through generations, the oral traditions that we have. He is a very well-known name in Punjab. In fact, today he is traveling on a tour to Armenia and Georgia. He's been very kind to come here and demonstrate and share with you all the real Kavali is sung in Punjab. May I welcome Sri Vikramjeet Singh Roop Rai to take on this session and lead us to the poetic traditions of Punjab. Pranam, Namaskar, Sat Sri Akal. Can we do one thing, if it's okay, maybe we can. I can share some snippets in English, because there are a few things that I want to share which I can only justify in Hindi or Punjabi. And this is actually very important to understand the dialogue. Yesterday I met Ranjanji for a few minutes, and this is one thing that we were discussing. Hum log language ko samajhte nahi hai. Hum logon ko lagta hai jo hum bol rahe hai, jo language hum istemal kar rahe hai, the language that we speak is fine, hume, this is our language. But then so many other languages influence what we speak. How does that tradition gets developed? And then if you leave the native language, there are certain words, there are certain phrases which you can never translate. For example, we have a very important word in Urdu, which is sajda. Arabi se aaya hai, Farsi se aaya hai, sajda ek word hai. It's a complete process. How do you define that entire process in English with a single word? I don't think we have a single word for that. Similarly, when you say shashtanga dandavat pranam, yes, we've got a single word, which is apparently also a word for, you know, if someone feels unconscious and falls down with his in the face towards our prostrate, that's the same word that we're using for dandavat pranam or shashtang pranam also. But that doesn't justify the true essence of the entire process, the entire culture that revolves behind. Well, another example I have is, can anybody help me with this thing? What is the Hindi word for talaq? Talaq, Arabi ka word hai? Angrezi mein divorce hai? Hindi mein? Closest we have come to is vivah vichhed. Vivah vichhed, haan. Toh humne do shabdon ko jod kar apna ek shabd shuru bana liya hai. It is just to, theek hai, kyunki humne samjhana hai kuch, toh humne bana liya. Because talaq was not possible. Exactly. Talaq was not happening here. Conceptually, it is impossible to think of a separation before husband and wife can separate. Exactly. And that's what my question is. कि क्या पुराने ज़माने में लड़ाइयाँ नहीं होती थी? हो सकता है सास-बहू के झगड़े भी होते हो, फिर भी तलाक नहीं. तो एक पूरी सोसाइटी फंक्शन करती थी उसके पीछे. एक वर्ड को हमने इजीली दूसरी लैंग्वेज से अडॉप्ट कर लिया, हमने ये चीज हम भूल गए कि हमारे पास इसका कोई वर्ड ही नहीं है. अगर हम इस पूरे पूरे कॉन्सेप्ट को ही पीछे छोड़ते हुए चले गए, तो आज मैं कोशिश करूंगा कि जितनी ज्यादा चीजें पंजाबी जुबान के बारे में आपके साथ शेयर कर सकूं वो करूंगा. पंजाबी
जो वर्ड है ये अल्फाज है पंजाबी, ये भी अपने आप में फारसी का दो फारसी का अल्फाज है, पंज और आब जिनको मिलाकर ये बना है, पंज इज फाइव आब इज वाटर, सो पंजाब मींस फाइव वाटर फाइव रिवर्स। ये पांच रिवर्स जो है ये सिंध से लेके सतलुज तक ये खाली पांच दरिया नहीं है, ये खाली ऐसा नहीं कि सबसे पुरानी सभ्यता से लेके दो मुल्कों के किस्से तक एक कहानी चली आ रही है। पंजाबी और पंजाबी अपने आप में बहुत कुछ समेटे हुए हैं, बहुत कुछ समेटे हुए हैं। सबसे पुरानी सभ्यता, सबसे पुराने रिलीजन्स, नॉट दी रिलीजन बट रिलीजन्स कैसे हमारी सोसाइटी फंक्शन कर रही है, आज हम जो भी कर रहे हैं जैसे भी कर रहे हैं वो सब इसी जगह से निकल रहा है। उदासमान जी ने बहुत प्यारा शेर कहा था, मुझे काफी पसंद है पंजाबी के बारे में या पंजाब के बारे में, उन्होंने कहा था कि पंज पीर ते पंज प्यारे पंज दरिया पंजाबी, पंज तत्ता दा पुतला बनया पंज तत्ता शराबी, पंजे पांडव पंज परमेश्वर पंज नमाज खुदा दी, पंजे तख्त पंजे कके सिख पंथ दी चाबी, पंजा साहब गुरु की नगरी पंजे नाल नवासी, पंज चीजा तो बने पंजीरी पंज तो बने पंजाबी। किसी जमाने में संस्कृत भाषा हुई करती हुआ करती थी, प्रोफेसर साहब यहाँ बैठे हैं संस्कृत के, उन्होंने एक पूरी जर्नी हमें बता दी है लैंग्वेज की कैसे इवॉल्व हुई, कवाली के अंदर कैसे ट्रेडिशन आए, पंजाबी संस्कृत के बाद संस्कृत एक ऐसी लैंग्वेज थी जो हर कोई नहीं समझ सकता था, कुछ लोग उसमें बहुत एक्सपर्ट हो गए लेकिन जो आम गांव में दूर दराज में लोग थे वो किस भाषा में आपस में बात करते थे, तो हमने उस भाषा में एक नाम दे दिया प्राकृत, कि जो भी प्रकृति की भाषा है जो प्राकृतिक रूप से उन तक पहुंची है वो आपस में उस भाषा में बात कर रहे हैं, उसके अपभ्रंश बने। ऐसे एक अपभ्रंश था शरासनी, जिससे आगे चल के गुजराती निकलती है, पंजाबी निकलती है और जो उत्तर भारत की जितनी भी भाषाएं हैं वहां से निकलती हैं। ये भाषाएं जैसे जैसे डेवलप होती गई सातवीं शताब्दी सेवन सेंचुरी तक आते आते ये एक प्रॉपर शेप ले चुकी थी, और टेंथ सेंचुरी तक जो गुरु गोरखनाथ के जो शिष्य हैं, नाथ परंपरा जो पंजाब में बहुत चलती है, यहां पर इन्होंने पंजाबी का इस्तेमाल पूरे तरीके से करना शुरू कर दिया था। उनकी जो पुरानी डॉक्यूमेंटेशन मिलती है, नाथों ने पंजाबी का इस्तेमाल किया जो जिस पंजाबी को आज हम जिस रूप में जानते हैं। और शेख फरीदुद्दीन गंजशहर, बाबा फरीद वो शख्सियत है जिनको पंजाबी का पहला पोएट या पहला शायर, फर्स्ट पोएट ऑफ पंजाबी बाबा फरीद उनको माना जाता है। और हमारी खुशकिस्मत यह है कि आज हम एक ऐसी जगह पर हैं, ये पूरा इलाका बाबा फरीद से एसोसिएटेड है। कैसे, शहर की बात करता हूं, दिल्ली, दिल्ली को 22 ख्वाजाओं की दहलीज कहा जाता है। बाबा फरीद के पीरों मुर्शिद ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह जिनकी दरगाह मैरौली में है, बाबा फरीद के जो चेले हुए हैं हजरत निजामुद्दीन औलिया, और ये जो पूरा एरिया जहां पर अभी हम हैं ये इलाका पूरा हजरत निजामुद्दीन यहीं विचरते थे, बाबा फरीद यहां रहे हैं कुछ टाइम के लिए, उन्होंने पंजाबी की पोएट्री को एक अलग लेवल पर पहुंचा दिया। कवाली जैसा प्रोफेसर साहब ने बताया कि बहुत लोग सोचते हैं कि हजरत अमीर खुसरो ने बनाई, उनको क्रेडिट कर दिया जाता है, उससे पहले भी ट्रेडिशंस रहे थे, क्योंकि अगर आप लोग को ध्यान हो हमारे जितने भी पुराने वेद पुराने जो भी चीजें हैं कभी हमने ये लिखे नहीं थे, पहले ओरली ट्रांसमिट होते थे, बहुत बाद में जाकर उन्होंने इसको लिखना शुरू किया, तो वो जो पोएटिक फॉर्म्स थी पोएट्री की वजह से वो इतनी आसानी से उनको याद रखा जाता था, जिन वेद पढ़े हो जिन वेदी कहा हो वेदी चतुर्वंश चले उसके बाद द्वि वेदी त्रिवेदी चतुर्वेदी की कौन कितने वेद किस खानदान के अंदर संजो के रखे हैं उनको लिखने की जरूरत नहीं पड़ रही, पूरे पूरे खानदान उसको याद रख पा रहे हैं। यहाँ पर जब सूफीज्म शुरू हुआ, जब सूफी परंपरा है, तो सूफी परंपरा की एक सबसे खास बात यह है, सूफी परंपरा में आप और आपके पीरों मुर्शिद आपके उस्ताद, और वही एक जरिया है खुदा तक पहुंचने का भगवान तक पहुंचने का, तो आपको कुछ भी करना है अपने गुरु को अपने पीर को मनाने के लिए, चाहे पैरों में घुंघरू बांधने पड़े चाहे गलियों में नाचना पड़े, आज हम उसका भी जिक्र करेंगे आगे चल के, आप किस हद तक जा सकते हो, आप श्रृंगार करोगे आप अच्छे बनकर रहोगे, आप प्रेमिका हो आपके पीरों मुर्शिद आपके उस्ताद आपके प्रेमी है, और ये जो प्रेम है पूरा जो सूफिज्म का कॉन्सेप्ट है, आज की डेट में हम बॉलीवुड के गानों में सूफिज्म ढूंढते हैं, वो गिटार बजाते बजाते बीच में एक दो उर्दू के वर्ड जोर जोर से चिल्ला देंगे और उनको लगता है सूफी गाना बन गया, नहीं ऐसे सूफिज्म नहीं होता है। फरीदा खाक ना निंदिए खाकू जेड़ ना कोए जीव दिया पैरा तले मोया ऊपर होए, बाबा फरीद जी का कलाम है। खाक समझते हैं आप,
मिट्टी, और निंदना होता है तिरस्कार करना, इंसल्ट करना या उनको बुरा कहना। हजरत बाबा फरीद फरमाते हैं कि मिट्टी तक को बुरा मत बोलो, ठीक है, अगर तुम जिंदा हो तुम्हारे पैरों के नीचे, जैसे तुम मर जाओगे यही तुम्हारे सर के ऊपर होगी। फरीदा खाक न दिए खाकू जेड़ ना कोए, जीव जरा पैरा तले मोया ऊपर होए। और बाबा फरीद इस लेवल पर चले गए थे, विरह उनके अंदर ऐसी उत्पन्न हो गई थी कि उनको अपने पीर मुर्शिद से मिलना, उनको खुदा से मिलना है। कहते हैं काका करंट डो गया सगला खाया मांस, ए दुए नैना मत शो फिर देखन की आस। एक किस्सा आता है जब वो इतने वीक हो गए थे कि वो कुछ खा नहीं रहे थे, एक लकड़ी की रोटी पेट से बांध ली थी, रोटी मेरी काट की रावण मेरी भुख जिन्होंने खा दी चोपड़ी घने सहन के दुख, वो लकड़ी की रोटी बांध के वो बैठ जाते थे। और वो कितने कितने साल उन्होंने 12 साल कुएं में लटके 12 साल बैठ के तपस्या की, उनकी बहुत मुश्किल उनकी जर्नी रही है, जो लोगों को उन्होंने प्यार करना सिखाया है। इस पूरी जर्नी के अंदर उन्होंने एक चीज ये कही कि जैसे ये एक एग्जांपल हमारे सामने है कि जब उनका शरीर इतना भी नहीं रह गया कि वो हिल सके, तो वहां पर जो कौवे थे उनको लगा कि ये एक डेड बॉडी पड़ी हुई है, तो उन्होंने आके मांस नोचने की कोशिश की, तो वो सिर्फ अपनी जुबान से इतना कह पाए कि एक काग तुम्हें जो करना है तुम कर लो, बस मेरी आंखें जो है वो बख्श देना, क्योंकि मुझे आज भी उम्मीद है कि मेरे को अपने पीर मुर्शिद के दीदार होंगे, मुझे अपने खुदा के दीदार होंगे। तो काका करण कर टंडोलिया सगला खाया मांस, ए दुए नैना मत छो फिर देखन की आस। ये पूरा इलाका बाबा फरीद की महक से आज भी खुशबूदार है, यहाँ वो घूमे हैं, यहाँ उन्होंने उनका चिल्ला है, जिनको नहीं पता हुमायूं के मकबरे के बिल्कुल पीछे दमदमा साहब गुरुद्वारा और कॉर्नर पे ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की खानकाह है, जिनमें कहा जाता है कि बाबा फरीद भी आकर रुके थे, तो बाबा फरीद निजामुद्दीन औलिया का खानकाह और चिल्ला यहाँ पर है। और मैं उस्ताद जी से गुजारिश करूंगा कि क्यों ना बाबा फरीद से ही आज कुछ शुरू किया जाए, उनका नाम लेके। हमारे पंजाबी के पहले शायर हैं, कवाली ट्रेडिशन और सूफिज्म में कैसे प्रेम की या प्यार की बात होती है बेहतर समझा पाएंगे।
language of that state is Punjabi. It's not that easy to define.
you need to understand all those different languages which are independent, or they were independent at one point of time. They had their own culture, they have their own grammar even today. And then they were reduced to dialects, and now they form Punjabi. If you go to the area of Amritsar, Lahore, the dialect that they speak over there is Majhi. Similarly, we have Doaba region, Jalandhar ka jo ilaka jata hai. We have Malwa region, jo Pakistan ke andar sabse zyada Sarai ki boli jati hai, Changi hai, Jangochi bhi jisko hum bolte hain. Alag alag dialects hain. Aur in dialects ke andar itna farak aa jata hai. Okay, you know what is the dance that boys do in Punjab? What do we call that dance? Bhangra. And the female dance? Gidda. Now if you go to Malwa, now this is what you are speaking, Majhi. If you go to Malwa, the Bhangra that boys do is not called Bhangra, it is called Malwai Gidda. Yes. Yeah. Malwai Gidda. Of course, there is a slight difference in the steps because we have changed the region. But it's more or less same. You lift your hands, you lift your leg and you dance. But it is not called Bhangra, it is called Gidda in Malwa. Aur wahan se sirf 40-50 kilometer dur aa jao to wo Bhangra ban jata hai. Language se itna farak pad jata hai. Aur another interesting thing. Till beginning of 18th century or late 17th century, Punjabi ke andar sh aur z, ye do alphabets nahi the. So grammar, it was all developed, everything was there, poetry was being done. But have you ever heard a Punjabi saying Sat Shri Akal? No, we say Sat Siri Akal. In daily communication, we don't use Sh or Z. It is either Sa or J. That's how we pronounce it. Guru Gobind Singh Ji added, he was a master of Persian. He was a master of Sanskrit. He was a master of Braj. He knew many languages. He's done work in translation. He's done so many things. Hum logon ko lagta hai ki theek hai, सिख गुरु हैं, उन्होंने कुछ रिलीजियस बातें लिखी होंगी, सिर्फ ऐसा नहीं है. भगवान कृष्ण का प्रोफेसर साहब आपने जिक्र किया, गुरु गोविंद सिंह जी ने 24 अवतार लिखे हैं, 24 अवतारों का जिक्र किया है. तो जाहिर है उन्होंने वो अपनी तरफ से कोई स्टोरी बनाई तो होगी नहीं, स्टोरीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी. उन्होंने सिर्फ उसको पंजाबी में या जो भी वो उस टाइम पे लैंग्वेज यूज करना चाह रहे थे उन्होंने उस लैंग्वेज में उसको लिखा. उन्होंने एक एक चीज बयान की. बांसुरी का उन्होंने इतने प्यार से जिक्र किया है, अगर मैं सिर्फ एक खाली बांसुरी का जो डिस्क्राइब करते हैं कि जब भगवान कृष्ण के हाथ में एक बांस की पोरी आ जाती थी तो उसमें से किस तरह के राग निकलते थे. गुरु गोविंद सिंह जी फरमाते हैं, बाजत बसंत अर पैरव हिंडोल राग, बाजत है ललिता के साथ है तनासरी, मालवा कल्याण अर माल पौस मालो राग, बन में बजावे कान मंगल निवासरी, सूरी अर सूरी और पन की जय हुई तह तुन के सुनत पहना रही सुत जासरी, के हे हो दासरी सो ऐसी बजी बासरी, सो मेरे यानी यम सब राग को निवासरी. और सर इतना ही नहीं, उन्होंने भगवान कृष्ण के, हम भगवान कृष्ण को रणछोड़ के नाम से भी जाना जाता है, राइट? पर रणछोड़ क्यों? जो मैंने जितने लोगों से पूछा सबने ये कहा कि वो एक पॉइंट पे रण छोड़ के बाहर निकल गए थे, इसलिए उनको रणछोड़ का नाम पड़ गया. वो कौन सा रण था, वो बैटल क्या थी, किस तरह से होती थी, डेली जो हमारे रूटीन में जो स्टोरी सुनते हैं घरों में, अब उनमें बहुत सारी स्टोरीज कहीं खो गई है. लकीली गुरु गोविंद सिंह जी ने वो एक स्टोरी भी संजो के रख ली दसम ग्रंथ में, जिसमें वो कहते हैं श्री यादव वीर के भाजत ही छुट तीर गयो बलवीरन को, मन आपन को समझावत श्यामत की नो है काम या हीरन को. वो खड़क सिंह की पूरी कहानी है कि कौन था खड़क सिंह, कितनी फौज लेकर आया था और ऐसा उसने क्या किया था कि भगवान कृष्ण ने अपनी दैवी ताकत इस्तेमाल करने की बजाय उसके सामने हथियार रखकर वहां से भागने की सोची और फिर वो वापस आया लड़े और फिर वो उस लड़े को उन्होंने जीता भी. लेकिन वो क्या सोशल मैसेज देना चाहते थे, हर चीज के पीछे कोई सोशल मैसेज छुपा हुआ था. मुझे ऐसा लगता है कि हमारे साथ अगर हमारे कल्चर में, हमारे लिटरेचर में अगर कोई सबसे बड़ी प्रॉब्लम पेश आई है या जो सबसे ज्यादा नुकसान अगर हमारे कल्चर, हमारे लिटरेचर को, लिटरेचर स्पेसिफिकली टॉक अबाउट लिटरेचर, व्हेन ब्रिटिश केम इन, They saw our books, obviously they couldn't read them and they were not able to understand even a single word of it, and they commissioned certain people to translate them. These books were translated. However, British were still not able to understand because they were like, where is the moral of story? They were used to ki ek story sunai jayegi, ki ek end of the end mein moral of the story hoga. We don't have a moral of the story. Mahabharat ke andar 19 geetaen hain, jisme se ek Bhagavad Gita hai. भगवत गीता का सार भी एक पेज लंबा है. देयर इज नो सिंगल लाइन मॉरल ऑफ द स्टोरी.
एवरी लाइन इज अ मैसेज, एवरी लाइन इज अ मॉरल. वो जो कॉन्सेप्ट है तो दे ट्राई टू ट्रांसलेट थिंग्स एंड डिड्यूस मॉरल्स, जिसमें कई लेवल पे करप्शन हुई है. और हमारा हमारा बात करने का तरीका, हमारा अपनी किताबें, हमारा अपना लिटरेचर कई लेवल्स पे जाके उसमें करप्ट हुआ. आई वुड यूज द वर्ड करप्ट ओवर हियर. देयर वाज दिस वन ट्रेडिशन इन पंजाब एंड व्हिच स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट्स इन आवर कव्वाली ट्रेडिशन आल्सो, व्हिच इज इफ यू वांट टू टीच समथिंग टू समवन, हाउ डू यू डू दैट? यू कैन सेट अप अ स्कूल, यू कैन सेट अप अ कॉलेज, एंड यू नो देयर इज अ टीचर स्टैंडिंग and there are rows of kids sitting in front of them, just jaise jail mein hota hai na, jailer khada hota hai, sare kaidi uniform pehen ke aayenge, itne baje uthenge, itne baje baithenge, itne baje khana khayenge. humne वैसे अपने स्कूल बना के रखे. पुराने टाइम में ये मैसेजेस ऐसे स्कूलों में नहीं दिए जाते थे, जो सोशल मैसेजेस हैं हमारे पास, जो फोक ट्रेडिशंस हैं उनके थ्रू दिए जाते थे, स्टोरीज उनके थ्रू बताई जाती थी. माझे के रीजन में अपना जो हमारा अमृतसर लाहौर का रीजन है, यहाँ पर अब्दुल्ला राय भट्टी एक शख्स हुआ है. अब्दुल्ला राय भट्टी लोगों के लिए बहुत अच्छा था, बादशाह के लिए शायद वो खराब रहा होगा, हुकूमत के लिए खराब रहा होगा, क्योंकि वो अमीरों से लूटता था, गरीबों को दे देता था, लड़कियों की शादी कराता था, दहेज अपनी तरफ से दे रहा था, किसी को जो गरीब है उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी. तो एक ये हो गया कि अगर घर में बेटा हो तो कैसा हो, अब्दुल्ला राय भट्टी जैसा हो. आलम ये हो गया कि हर साल आज भी जब वो एक दिन आता है जिस दिन सब खुशी खुशी जाते हैं कि कल से हमें अपनी फसल काटनी है, जितने घर में बेटे हैं साथ में चलेंगे, बहुएं साथ में चलेंगी, बेटियां साथ में चलेंगी, और बेटा को उस दिन फिर सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो कहते हैं कि बेटा हो अब्दुल्ला राय भट्टी जैसा हो, सुंदर मुंदर ये तेरा कौन बेचारा दुल्ला पट्टी वाला. लोहड़ी का पूरा फेस्टिवल उसको डेडिकेट कर दिया गया उस एक आदमी को. पूरा गाना अब्दुल्ला राय भट्टी है, दुल्ला भट्टी की लाइफ स्टोरी है. आप लोग अगर जिस भी कल्चर से, जिस भी बैकग्राउंड से आते हैं, अगर आप ध्यान से सोचेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो भी आपको बचपन में आपकी जुबान में आपकी दादी, बहुत सारे केसेस में हमारी मदर्स भी, बट ज्यादातर केसेस में आपको अपनी दादी की किस्से याद है, वो कोई किस्से या कोई कहानी या कोई पोएम या कोई रिडल अगर आपको सुनाती थी तो उसके पीछे कोई खास मैसेज या कोई स्टोरी छुपी होती थी. पंजाब में हमने एक और अच्छा काम किया, हमने कुछ कैरेक्टर्स क्रिएट करे. इन कैरेक्टर्स का काम क्या था कि इस कैरेक्टर के थ्रू हम इस तरह के मैसेजेस सोसाइटी को देंगे, इस कैरेक्टर के थ्रू इस तरह के मैसेजेस सोसाइटी देंगे. ऐसा ही ये कैरेक्टर है जुगनी. बॉलीवुड के गानों में जुगनी आपने बहुत सुना होगा, और मुझे नहीं लगता कि पंजाब का कोई भी ऐसा सिंगर है या नॉर्थ इंडिया का ऐसा सिंगर है जिसने जुगनी ना गाया हो. एक जुगनी और एक दमादम मस्त कलंदर सबने गाया, चाहे मतलब पता हो या ना पता हो. तो मैं उस्ताद जी की एक, इन्होंने एक जुगनी लिखी है, मैं वो सुन रहा था, जिसमें एग्जैक्ट वही जो पुराने ट्रेडिशनल चीजें हैं कि कैसे आपको एक मैसेज दिया जाए, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, वो चीजें उसके अंदर, उन चीजों का जिक्र आता है. तो मैं चाहूंगा अगर उस्ताद जी एक बार थोड़ी जुगनी है ये वो लोगों तक पहुंचाइए. शेख सरकार बाबा बुल्ले शाह उसके टाइम की है. जुगनी जो हमारे पीर मुर्शिद बताते हैं, जुगनी जिंदगी को जुगनी कहती है. अपने मुर्शिद को जब आदमी अपने आप को अर्पण करता है मान धन और तन, तो उन्होंने एक वर्ड रखा जुगनी. जैसे बाबा अनायत शाह, और उन्होंने कहा अपने मुर्शिद का नाम लेके, आए मेरे मुर्शिद मैं तेरी जुगनी. किसी भी वक्त वैसा वर्ल्ड है जुगनी. और आजकल तो लोगों ने लड़कियों का नाम रख दिया जुगनी, कभी किसी का नाम रख दिया जुगनी. आप अपनी अपनी सोच, आप लोग तो बहुत पढ़े लिखे हो, खैर हम लोग तो मज़ारों से बैठ के सीखते हैं, कुछ भी अपने मुर्शिद से सीखते हैं, इतना पढ़े लिखे भी नहीं होते, लेकिन जो मुर्शिद की बात है उस पर फॉलो करते हैं. तो अभी जो लिखा है मैं आपको थोड़ा सुना रहा हूँ, कैसे बता. मेरे मौला मेरे ते कर्म कर दे, मेरे मौला मेरे ते कर्म कर दे मुर्शिद दी गली दा कख मैनू. मेरे मौला मेरे ते कर्म कर दे मुर्शिद दी गली दा कख मैनू. जिथे बैठे हां मुर्शिद दी दीद होवे,
अपने कदमां दे विच रख मैनू सब तो बुरा हां भावे मैं लोको मुर्शिद लभा है जग तो वख मेरा तो हुजूर फरमा रहे हैं Thank you.
जितना भी बंदा पर्दे में हो उसको सामने कर देता है। मैं रिश्तेदारों को बहा देती थी पर दीवार या मेरे पर्दे ना छटे मिट्टी बिच मिला के खाक में मिला के मिट्टी बिच मिला के चौधरा बड़े चौधरी थे कट हजारे का रंग मिट्टी बिच मिला के चौधरा चंगे भगे के कल पर वार छे घर कंजरा शाह सजदा दे नाचना पड़ा। बाबा बुल्ले शाह नाम से पता चलता है कुछ शाहों के खानदान से होंगे तो, लेकिन उन्होंने गुरु बना लिया एक नाचने वाले को पंजाबी जैसे कहते हैं कंजर, कंजरा को गुरु बना लिया। अब लोकल कम्युनिटी में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट से नहीं देखा जाता था उस टाइम पे। बैठे हुए थे गुरु पास से गुजरे तो उनको लगा कि अगर अभी सलाम पेश की तो यार दोस्त कहेंगे तू कंजरों को सलाम कर रहे हैं, तो उन्होंने सिर नहीं झुकाया मुंह दूसरी तरफ कर लिया। गुरु अपना चले गए जिधर जा रहे थे, शाम को जाके डेरे पर मिल लेंगे। शाम को गए दरवाजा खटखटाया कि गुरु जी को बोला, मतलब दरवाजा खटखटाया अंदर आने के लिए तो अंदर से आवाज आई कौन है, तो उन्होंने कहा बुल्ले शाह। गुरु जी ने अंदर से आवाज लगाई जिधर आया है उधर ही जा, वापिस चला जा। ध्यान नहीं दिया, चलो सीढ़ियां घूमे सीढ़ियां उतरे चलने लगे, कुत्ते भौंकने लग गए इनके ऊपर। तब इनका माथा टूटा, इन्होंने सोचा कि मैं इतने समय से यहाँ आ रहा हूँ, आज तक इन कुत्तों ने मुझे कुछ नहीं कहा, आज मेरे गुरु ने मुझे इस दरवाजे से वापस भेजा है तो कुत्ते भी बागी हो गए हैं, तो मेरे से वफादार तो कुत्ते निकले ना। तो उन्होंने फिर घुंघरू खरीदे, पैरों में बांधे, नाचना शुरू किया। और उन्होंने एक कलाम है उनका बहुत मशहूर कि राती जागरण करण इबादत राती जागरण कुत्ते मालिक दादर मूल न छड़ दे ते जा रूड़ी ते सुते पौकड़ो मूल ओ बंद ना हुंदे भावे सौ सौ वचन जुते ओ इस चल बोलिया यार मना ले नहीं ते बाजी लै गए कुत्ते तैथो उच्चे। उनको जो लोग रोकने के लिए भी आए, जुनून बैर ने एक गाना भी गाया है जो एक बॉलीवुड फिल्म में भी आया था, बुल्ले नु समझावा रहियां बहना ते भजाइयां मन लै बोलिया साडा कहना छड़ दे पल्ला हराइयां आल अली औलाद नबी नु तू क्यों लीका लाइयां। बुल्ले शाह फरमाते हैं कि जेड़ा सानू सैयद मिल सदे दोजख मिलन सजाइयां राई साई सबनी थाई
गलतियां बेपरवाहियां, ये इश्क का वो मुकाम है जहां पर वो कहते हैं कि सब बराबर है, कोई छोटा नहीं है कोई बड़ा नहीं है, कोई अच्छा नहीं है कोई बुरा नहीं है। और बाबा बुल्ले शाह एक बहुत बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं, ना सिर्फ लैंग्वेज में, ना सिर्फ लिटरेचर में, ना सिर्फ सूफिज्म में, बल्कि जो उन्होंने अपने जिंदगी से सीख के हम लोगों तक पहुंचाया है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास वक्त की कमी है, तो बहुत ज्यादा उसकी डिटेल में जाए बिना मैं उस्ताद जी से गुजारिश करूंगा कि क्यों ना बाबा बुल्ले शाह को भी एक बार याद कर लिया जाए, उनके बिना कवालियां अधूरी है। तो कुछ नहीं, मैं जाना जो भी हूँ। Ah!
कवाली की ताकत है. इन्होंने जो ये कवाली शुरू हुई बाबा भोले शाह की लिखी हुई, ये कवाली शुरू हुई थी एक सिंपल हीर रांझे के डायलॉग से, और ये जाके उन्होंने खत्म की कमली वाले पे. उन्होंने उसको प्रॉफिट के साथ जोड़ दिया, अपने पीर मुर्शिद के साथ जोड़ा, खुदा के साथ जोड़ा. तो बाकी के जितने भी सब्जेक्ट्स किसी कवाली में आपको मिलेंगे वो सिर्फ जरिया है. अल्टीमेटली बात सूफिज्म के अंदर वही इश्क की जाती है. दोस्तों, ये सेशन खत्म करने से पहले एक आखिरी चीज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ. पंजाबी जुबान जो है, पंजाबी जुबान का हश्र क्या हुआ, कहाँ से शुरू हुई और कहाँ गई, इसको गुरदास मान जी ने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने गीत में संजोया है. मैं वो गीत आप लोगों के सामने मैं अच्छा गा नहीं सकता तो मैं पढ़ लूंगा, लेकिन उसमें जो मैसेज है वो पहुंच जाएगा. तो गुरदास रकान एक वर्ड इसमें इस्तेमाल हुआ है, रकान कहते हैं लड़की को. तो उन्होंने संज्ञा दी है जुबान को, लैंग्वेज को, एक लड़की की. पंजाबी जो जुबान है वो एक लड़की है, तो वो कैसे पैदा होती है और उसका क्या हश्र होता है. कहते हैं पंजाबी ये जुबान ने नी रकान ने मेरे देश दिए, फिक्की पैदी चेरे दिनों आर, मीटियां खिलारी फिरे बुल्ले दिए काफी है, कीने तेरा ला लिया श्रृंगार. तू गोरख दी गोदी लैके नाथा टिले जाई, तू बाबे दी बाणी बन के गुरुआ दे घर आई, संगता ने लाड ते प्यार दिता ऐसा तेनू, दिना विच होई मुटियार नी, सूफी संत फकीरा तेनू दिती कुंड चुकाई, हर पंजाबी दी मां बन के घर घर बदर पवाई, टोले माइये टप्पे तेरे रूप दा श्रृंगार बने, काफिया सवैये तेरा प्यार नी. वारिस बुल्ले शाह हुसैन जे हाशिम कादर यारा, घर घर विच तेनू अदब बख्शिया शायरा ते फनकारा, सन संताली विच होया अधरंग तेनू, अधरंग स्पैरिसस, सन संताली विच होया अधरंग तेनू, फेर ना तू होई बब्बा पहाड़ी. पंजाबी ये जुबाने भी रखा ने मेरे देश दी है, बेअदबा बेकदरा ने कर कर किसे दी पाई, अपनी मां नु नंगिया करके लग पे खान कमाई, पुत्ता नु पढ़ा के अंग्रेजी कह दे असी, तेरी चिखा करी बैठे हथियार नी. ओ यमुना जग मस्ताना, ओ प्रकाश सुरेंद्र कौरा, कदर बिना कोई कत्तक जीवे तू बस पै गई चोरा, मार भी नहीं मारा तेरा मर जाना एक दिन, नूरपुरी शिव वाली मारनी. पंजाबी ये जुबाने दी रकाने मेरे देश दी, फिक्की पैदी चेहरे दी नुहारनी. थैंक यू. We don't realize how a language becomes a part of our daily lives, and yet we never find an insight into it. We never try and see how it has evolved over the years. Today, while we are studying these poetic traditions in Qawwali, we are unwittingly moving into a zone where we are talking about different languages. Dr. Balram Shukla had touched upon Persian and Hindi and now Punjabi. Now, with these two sessions, we are now going to have if you have some questions to ask from Dr. Balram Shukla or Vikramjeet Ji, you're welcome to ask those questions. May I invite Dr. Balram also on stage? And I must say that what Dr. Shukla had said, that there is an academic, deep academic involvement of the Qawwals themselves, which for years we have negated and we've all called it a folk music, merely a folk music. But like he pointed out, that today when I've heard, we were honored to have Ustad Ranjan Ali with us today and to share with you how the poetry is so beautifully interwoven into a rag and a tal and shared with you so that you reach a trance. That is the incredible power of this musical genius, that I would say. Now, Ranjan Ji himself moved into different moving from a certain concept of Hiranja to Bulle Shah to, different things are woven into one and brought into a concept so that it reaches out to your hearts. That happens through language, that happens through music, that happens through rag. And the Qawwal becomes the medium for making that possible for you as a experience.